अब महाकवि दिनकर जी की कृति रसमृति का काव्य पाठ तृतीय सर्ग। अब सभी पांडव अज्ञातवास से पूर्ण करके लौटे हैं और यहीं से तृतीय सर्ग रामधारी सिंह दिनकर जी आरंभ करते हैं। वो कहते हैं, लिखते हैं कि हो गया पूर्ण अज्ञातवास, पांडव लौटे वन से साहस, पावक में कानन सदृश तपकर, वीरत्व लिए कुछ और प्रखर, नस नस में तेज प्रवाह लिए कुछ और नया उत्साह लिए। सच है विपत्ति जब आती है कायर को ही दहलाती है, सूरमा नहीं विचलित होते क्षण एक नहीं धीरज खोते, विघ्नों को गले लगाते हैं कांटों में राह बनाते हैं, मुख से न कभी उफ कहते हैं संकट का चरण न गहते हैं, हो जो आ पराता सब सहते हैं उद्योग निरत नित रहते हैं, सूलों का मोल नशाने को बर खुद विपत्ति पर छाने को, है कौन विघ्न ऐसा जग में टिक सके वीर नर के मग में, खम ठोक ठेलता है जब नर पर्वत के जाते पाँव कर, मानव जब जोर लगाता है पत्थर पानी बन जाता है, गुण बड़े एक से एक प्रखर हैं छिपे मानवों के भीतर, मेहंदी में जैसे लाली हो वर्तिका बीच उजियाली हो, पत्ती जो नहीं जलाता है रोशनी नहीं वह पाता है, पिसा जाता जब इक्षुदंड झरती रस की धारा अखंड, मेहंदी जब सहती है प्रहार बनती ललनाओं का श्रृंगार, जब फूल पिरोए जाते हैं हम उन्हें गले लगाते हैं, वसुधा का नेता कौन हुआ भूखंड विजेता कौन हुआ, अतुलित यश क्रेता कौन हुआ नवधर्म प्रणेता कौन हुआ, जिसने न कभी आराम किया विघ्नों में रहकर नाम किया, जब विघ्न सामने आते हैं सोते से हमें जगाते हैं, मन को मरोड़ते हैं पल पल तन को झरोरते हैं, पर पल पल सतपथ की ओर लगा कर ही जाते हैं हमें जगा कर ही, वाटिका और नव एक नहीं आराम और रन एक नहीं, वर्षा अंदर आतप अखंड, पौरुष के हैं साधन प्रचंड, वन में प्रसून तो खिलते हैं बागों में साल न मिलते हैं, कंकरियाँ जिसकी ये सेज सुधर छाया देता केवल अंबर, वसुधा विपदाएँ दूध पिलाती हैं लोरियाँ आंधियाँ सुनाती है, जो लक्षागृह में जलते हैं वे ही सूरमा निकलते हैं, भरकर विपत्ति पर छाजा मेरे किशोर मेरी ताजा, जीवन का रस छन जाने दे तन को पत्थर बन जाने दे, तू स्वयं तेज भयकारी है क्या कर सकती चिंगारी है, वर्षों तक वन में घूम घूम बाधा विघ्नों को चूम चूम सह धूम धाम, पत्थर पानी पांडव आए कुछ और निखर, सौभाग्य न सब दिन सोता है देखें आगे क्या होता है, मैत्री की राह बताने को सबको सुमार्ग पर लाने को, दुर्योधन को समझाने को भीषण विध्वंस बचाने को, भगवान हस्तिनापुर आए पांडव का संदेशा लाए, भगवान श्री कृष्ण हस्तिनापुर राज्यसभा में आए हैं और सभी को समझा रहे हैं, दो न्याय अगर तो आधा दो, पर इसमें भी यदि बाधा हो तो दे दो, केवल 5 ग्राम रखो अपनी धरती तमाम, हम वही खुशी से खाएंगे परिजन पर असी न उठाएंगे, दुर्योधन वह भी दे न सका आशीष समाज की ले न सका, उल्टे हरि को बांधने चला जो था अरा साध्य साधने चला, जब नाश मनुज पर छाता है पहले विवेक मर जाता है, हरि ने भी संहुकार किया अपना स्वरूप विस्तार किया, डगमग डगमग दिग्गज डोले भगवान कुपित होकर बोले, जंजीर भराकर साध मुझे हाँ हाँ दुर्योधन बांध मुझे, यह देख गगन मुझ में लय है यह देख पवन मुझ में लय है, मुझ में विलीन झंकार सकल मुझ में लय है, संसार सकल अमृत फूलता है मुझ में, संहार झूलता है मुझ में, उदयाचल मेरा दीप्त बाल भूमंडल वक्षस्थल विशाल, भुज परिधि बंद को धेर घेरे है, मैनाक मेरु पग मेरे है, दीप्ते जो गर्भ नक्षत्र निकर सब हैं मेरे बुक के अंदर, दीर्घ हों तो दृश्य कांड देख मुझ में सारा ब्रह्मांड देख, चर अचर जीव जग क्षर अक्षर
नश्वर मनुष्य सुरजाति अमर शतकोटि सूर्य शतकोटि चंद्र शतकोटि सरित सर सिंधु मंद्र शतकोटि विष्णु ब्रह्मा महेश शतकोटि जिष्णु जलपति गणेश शतकोटि रुद्र शतकोटि काल शतकोटि संतंडधर लोकपाल जंजीर पराग साध मुझे हाँ हाँ दुर्योधन बांध मुझे भूलो का तल पताल देख गत और अनागत काल देख यह देख जगत का आदि सृजन यह देख महाभारत का रण मृतकों से पटी हुई भू है पहचान कहाँ इसमें तू है अंबर में कुंतल जाल देख पद के नीचे पाताल देख मुट्ठी में तीनों काल देख मेरा स्वरूप विस्तार विकराल देख सब जन्म मुझी से पाते हैं फिर लौट मुझी में आते हैं जिह्वा से करती ज्वाला सघन सांसों में पाता जन्म पवन पर जाती मेरी दृष्टि इधर जिधर हंसने लगती है सृष्टि उधर मैं जब भी मूदता हूँ लोचन छा जाता चारों ओर मरण बांधने मुझे तो आया है जंजीर बरी क्या लाया है यदि मुझे बांधना चाहे मन पहले तो बांध अनंत गगन सोने को साध न सकता है वह मुझे बांध क्या कब सकता है हित वचन नहीं तूने माना मैत्री का मूल्य नहीं न पहचाना अब तो ले मैं भी अब जाता हूँ अंतिम संकल्प सुनाता हूँ याचना नहीं अब रन होगा जीवन जय या की मरण होगा टकराएंगे नक्षत्र निकर बरसेगी भू पर बहनी प्रखर फनसी सनाग का डोलेगा विकराल काल मोह खोलेगा दुर्योधन ऐसा होगा फिर कभी नहीं जैसा होगा भाई भाई पर टूटेंगे विश्वान बुंद से छूटेंगे बाय श्रृंगाल सुख लूटेंगे सौभाग्य मनुज के फूटेंगे आखिर तो भूषा ही होगा हिंसा पर दाई होगा थी सभासन सब लोग डरे चुप थे या थे बेहोश परे केवल दो नर नागाते थे धृतराष्ट्र विदुर सुख पाते थे करजोर खरे प्रमुदित निर्भय दोनों पुकारते थे जय जय भगवान सभा को छोड़ चले करके रन गर्जन घोर चले सामने कर्ण सुख छाया सा आ मिला चकित भरमाया सा हरि बरे प्रेम से कर धर कर ले चरे चरे उसे अपने रथ पर रथ चला परस्पर बात चली शमदम की टेढ़ी घात चले शीतल हो हरि ने कहा हाय अवशेष नहीं कोई उपाय हो विवश हमें धनु धरना है क्षत्रिय समूह को लड़ना है क्षत्रिय समूह को मरना है मैंने कितना कुछ कहा नहीं विषव्यंग कहाँ तक सहा नहीं पर दुर्योधन मतवाला है कुछ नहीं समझने वाला है चाहिए उसे बस रन केवल सारी धरती की मरण केवल हे वीर तुम ही बोलो अकाम कुछ क्या वस्तु बरी थी 5 ग्राम बस वह भी कौरव को भारी है मत गई मूड की मारी है दुर्योधन को बांधो कैसे इस रन को अवरोधो कैसे सोचो क्या दृश्य विकट होगा रन में जब काल प्रकट होगा बाहर सोनित की दीप्त तप्त धार भीतर विधवाओं की पुकार निरस विभिन्न बिललाएंगे बच्चे अनाथ चिल्लाएंगे चिंता है मैं क्या और करूं शांति को छिपा किस ओट धरूं सब राह बंद मेरे जाने हाँ एक बात यदि तू माने तो शांति नहीं चल सकती है सम्राज्ञी अभी टल सकती है पा तुझे धन्य है दुर्योधन तू एकमात्र उसका जीवन तेरे बल की है आस उसे तुझे से जय का विश्वास उसे तू संग न उसका छोड़ेगा वह क्यों रन से मुख मोड़ेगा क्या अघटनीय घटना कराल तो पिता कुक्षिका प्रथमलाल बन सूत अनादर सहता है कौरव के दल में रहता है सरचाप उठाए 8 प्रहर पांडवों से लड़ने को तत्पर माँ का स्नेह पाया न कभी सामने सत्य आया न कभी किस्मत के फेरे में पर कर पा प्रेम बसा दुश्मन के घर निज बंधु बांधता है पर को कहता है शत्रु सहोदर को पर कौन दोष इसमें तेरा अब कहा मान इतना मेरा चल में होकर मैं संग हम भी मेरे है जहाँ 5 भ्राता तेरे बिछुड़े भाई मिल जाएंगे हम मिलकर मोद मनाएंगे कुंती का तू ही तनय ज्येष्ठ बल बुद्धिशील में परम ज्येष्ठ मस्तक पर मकुट धरेंगे हम तेरा अभिषेक करेंगे हम आरती समोद उतारेंगे सब मिलकर पाँव पखारेंगे पदत्रान भीम पहनाएगा धर्माधिक शबर डुलाएगा पहरे पर पार्थ प्रवर होंगे सकल सहदेव नकुल अनुचर होंगे भोजन उत्तरा बनाएगी पंचाली पान कराएगी आह क्या सुभग दृश्य सुभग होगा आनंद चमत्कृत जग होगा सब लोग तुझे पहचानेंगे असली स्वरूप में जानेंगे खोई मन को जब पाएगी कुंती फूली न समाएगी रन अनायास रुक जाएगा कुरराज स्वयं झुक जाएगा संसार बड़े सुख में होगा
कोई न कहीं दुख में होगा। सब गीत खुशी के गाएंगे, तेरा सौभाग्य मनाएंगे। कुलराज्य समर्पण करता हूँ, साम्राज्य समर्पण करता हूँ, यश मुकुट मान सिंहासन लिए, बस एक भीख मुझको दे दे। कौरव को तजरन रोक सके, भूखा हर भावी शोक सके। सुन सुन कर कर्ण अधीर हुआ, क्षणिक तनिक गंभीर हुआ। फिर कहा बड़ी यह माया है, जो कुछ आपने बताया है। दीन मनी से सुनकर वही कथा, मैं भोग चुका हूँ ग्लानि व्यथा। जब ध्यान जन्म का धरता हूँ, उन्मन यह सोचा करता हूँ, कैसी होगी वह माँ कराल निज तन से, जो शिशु को निकाल धाराओं में धराती है अथवा जीवित दफनाती है। सेवती माँ से दस्तक जिसको, पालती उदर में रख जिसको, जीवन का अंश खिलाती है, अंतर का रुधिर पिलाती है। आती फिर उसको फेंक कहीं, नागिन होगी वह नारी नहीं। हे कृष्ण आप चुप ही रहिए, इस पर न अधिक कुछ ही भी कहिए। सुनना न चाहते तनिक श्रवण, जिस माँ ने मेरा किया जनन, वह नारी नहीं कुछ गुलपाली थी, शर्पिनी परम विकराली थी। पत्थर समान उसका ही यथा, सुत से ही समाज भरकर प्रिय था। गोदी में आग लगा करके मेरा कुल वंश छिपा करके, दुश्मन का उसने काम किया, माताओं को बदनाम किया। माँ का भय भी न पिया मैंने, उल्टे अभिशाप लिया मैंने। वह तो यशस्विनी बनी रही, सबकी भाव मुझ पर तनी रही। कन्या वह रही अपरिणिता, जो कुछ बीता मुझ पर बीता। मैं जाति गोत्र से हीन दीन, राजाओं के सम्मुख मलिन, जब रोज अनादर पाता था। कह शत्रु पुकारा जाता था, पत्थर की छाती फटी नहीं, कुंती तब भी तो कटी नहीं। मैं सूत वंश में पलता था, अपमान नल में जलता था। सब देख रही थी दृश्य प्रथा, माँ की ममता पर हुई वृथा। छिपकर भी तो सुधी ले न सकी, छाया अंचल की दे न सकी। पाँच तने फूली फली, दिन रात बड़े सुख में भूली। कुंती गौरव में चोर रही, मुझ पतित पुत्र से दूर रही। क्या हुआ कि अब बुलाती है, किस कारण मुझे बुलाती है। क्या 5 पुत्र हो जाने पर, सुत के धन दान गंवाने पर, या महानाश के छाने पर, अथवा मन के घबराने पर। नारियां सदैव हो जाती हैं, बिछड़े को गले लगाती हैं। किंतु कुंती जिस भय से भरी रही, तज मुझे दूर हट खड़ी रही। वह पाप अभी भी है मुझ में, वह साप अभी भी है मुझ में। क्या हुआ कि वह डर जाएगा, कुंती को काट न खाएगा। सहसा क्या हाल विचित्र हुआ, मैं कैसे पुण्य चरित्र हुआ। कुंती का क्या चाहता हृदय, मेरा सुख या पांडव की जय। यह अभिनंदन नूतन क्या है, कि सब यह परिवर्तन क्या है। मैं हुआ धनुर्धर जन्मनामे, सब लोग हुए हित के कामी। पर ऐसा भी था एक समय, जब यह समाज निष्ठुर निर्दय, किंचित न स्नेह दर्शाता था, विश्व व्यंग सदा बरसाता था। उस समय स्वंक लगा करके, अंचल के तले छिपा करके, चुंबन से कौन मुझे भर के तारना ताप लेती थी हर। राधा को छोड़ भजो किसको, जननी है वही तजो किसको। हे कृष्ण जरा यह भी सुनिए, सच है कि झूठ मन में गुनिए। धूलों में था मैं परा हुआ, किसका स्नेह पा भरा हुआ। किसने मुझको सम्मान दिया, नृपता से महिमावान किया। अपना विकास वृद्ध देख, सारे समाज को क्रुद्ध देख, भीतर जब टूट चुका था मन, आ गया अचानक दुर्योधन। निश्चल पवित्र अनुराग लिए, मेरा समस्त सौभाग्य लिए। कुंती ने केवल जन्म दिया, राधा ने माँ का कर्म किया। पर कहते जिसे असल जीवन देने आया था वह दुर्योधन, वह नहीं भिन्न माता से है, बरकर सहोदर भ्राता से है। राजा रंक से बना करके, यशमान मुकुट पहना करके, बाहों पर मुझे उठा करके, सामने जगत के ला करके, कर्तव्य क्या क्या न किया उसने। मुझको नवजीवन जन्म दिया उसने। है ऋणी कर्ण का रोम रोम, जानते सत्य यह सूर्य सोम। तन मन धन दुर्योधन का है, यह जीवन दुर्योधन का है। सुरपुर से भी मुख मोरूंगा, केशव मैं उसे न छोड़ूंगा। सच है मेरी है आस उसे, मुझ पर टूट विश्वास उसे। हाँ सच है मेरे ही बल पर, ठाना है उसने महासमर पर। मैं कैसा पापी हूँगा, दुर्योधन को धोखा दूंगा। रहा साथ सदा खेला खाया, सौभाग्य से उसे पाया। अब जब विपत्ति आने को है, घनघोर प्रलय छाने को है, तज उसे भाग यदि जाऊंगा, कायर कृतज्ञ कहलाऊंगा। मैं कुंती का एक तनय, किसको होगा इसका प्रत्यय।
संसार मुझे धिक्कारेगा, मन में वही विचारेगा। फिर गया तुरंत जब राज मिला, यह कर्ण बड़ा पापी निकला। मैं ही न सहूँगा विषम डंक, अर्जुन को भी होगा कलंक। सब लोग कहेंगे डर कर ही, अर्जुन ने अद्भुत नीति कही। चल चाल कर्ण को फोड़ लिया, संबंध अनोखा जोड़ लिया। कोई न कहीं भी चूकेगा, सारा जग मुझ पर थूकेगा। तप त्यागशील तप जप योगदान मेरे होंगे मिट्टी समान। लोभी लालची कहलाऊंगा, क्या मुख दिखलाऊंगा। कोई न कहीं भी चूकेगा, सारा जग मुझ पर थूकेगा। तप त्यागशील जप योगदान मेरे होंगे मिट्टी समान। लोभी लालची कहलाऊंगा, किसको क्या मुख दिखलाऊंगा। जो आज आप कहे आर्य किंतु के कुंती के मुख से कृपाचार्य सुन वही हुए लज्जित होते। हम क्यों रण को सज्जित होते। मिलता न कर्ण दुर्योधन को, पांडव न कभी जाते वन को। लेकिन नौका तट छोड़ चली, कुछ पता नहीं किस ओर चली। यह बीच नदी की धार है, सुझता न कोल किनार है। ले लील भले ही धार मुझे, लौटना नहीं स्वीकार मुझे। धर्माधिराज का ज्येष्ठ बनो, भारत में सबसे श्रेष्ठ बनो। कुल की पोशाक पहन करके सिर उठा चलूं कुछ तन करके। इस झूठ मूठ में रस क्या है, कि सब यह सुयस क्या है। सिर पर कुलीनता का टीका, भीतर जीवन का रस फीका। अपना न नाम जो ले सकते, परिचय न तेज से दे सकते। ऐसे भी कुछ नर होते हैं, कुल को खाते और खोते हैं। विक्रमी पुरुष लेकिन सिर पर चलता न छत्र, पुरखों का धर अपना बल तेज जगाता है। सम्मान जगत से पाता है, सब देख उसे ललचाते हैं। कर विविध यत्न अपनाते हैं, कुल गोत्र नहीं साधन मेरा। पुरुषार्थ एक बस धन मेरा, कुल ने तो मुझको फेंक दिया। मैंने हिम्मत से काम लिया, अब वंश चकित भरमाया है। कुछ खुद मुझे खोजने आया है, लेकिन मैं लौट चलूँगा क्या। अपने प्रण से भी चलूँगा क्या। रण में कुरुपति का विजय वरण, या पार्थ हाथ कर्ण का मरण। हे कृष्ण यही मति मेरी है। तीसरी नहीं गति मेरी है। मैत्री की बड़ी सुखद छाया, शीतल हो जाती है काया। धिक्कार योग्य होगा वह नर, जो पाकर भी ऐसा तरवर हो। अलग खरा कटवाता है, खुद आप नहीं कट जाता है। जिस नर की बाँह गही मैंने, जिस तरु की छाँ गई मैंने। उस पर नवार चलने दूंगा, कैसे कुठार चलने दूंगा। जीते जी उसे बचाऊंगा, या आप स्वयं कट जाऊंगा। मित्रता बड़ा अनमोल रतन, कब इसे तोल सकता है धन। धरती की तो है क्या बिसात, आ जाए अगर बैकुंठ हाथ, उसको भी न्योछावर कर दूं। कुरुपति के चरण पर धर दूं। सिर लिए स्कंद पर चलता हूँ, उस दिन के लिए मचलता हूँ। यदि चले वज्र दुर्योधन पर, ले लूँ बरकर अपने ऊपर। कटवा दूँ उसके लिए गला, चाहिए मुझे क्या और भला। सम्राट बनेंगे धर्मराज, या पाएगा कुरराज ताज। लड़ना भर मेरा काम रहा, दुर्योधन का संग्राम रहा। मुझको न कहीं कुछ पाना है, केवल ऋण मात्र चुकाना है। कोई राज्य चाहता मैं कब हूँ, साम्राज्य चाहता मैं कब हूँ। क्या नहीं आपने भी जाना, मुझको न आज तक पहचाना। जीवन को धूल समझता हूँ, धन को मैं धूल समझता हूँ। धनराशि जोगना लक्ष्य नहीं, साम्राज्य भोगना लक्ष्य नहीं। भुजबल से कर संसार विजय, अगणित समृद्धियों का संचय। दे दिया मित्र दुर्योधन को, तृष्णा छू भी न सकी मन को। वैभव विलास की चाह नहीं, अपनी कोई परवाह नहीं। बस यही सा चाहता हूँ केवल, दान की देवी सरिता निर्मल। करतल से झड़ती रहे सदा, निर्धन को भरती रहे सदा। तुच्छ है राज्य क्या है केशव, पाता क्या नर क्या प्राप्त विभव। चिंता प्रभूत अत्यल्प भास, कुछ चाकचक्य कुछ क्षण विलास। पर यह भी यहीं गवाना है, कुछ साथ नहीं ले जाना है। मुझसे मनुष्य जो होते हैं, कंचन का भार न ढोते हैं। पाते हैं धन बिखराने को, लाते हैं रतन लुटाने को। जग से न कभी कुछ लेते हैं, दान ही हृदय का देते हैं। प्रासादों के कनकाभ शिखर, होते कबूतरों के ही घर। महलों में गरुड़ न होता है, कंचन पर कभी न सोता है। बसता हुआ फटी पहाड़ों में, बसता हुआ कहीं पहाड़ों में।
शैलों की फटी दरारों में होकर समृद्ध सुख के अधीन मानव होता नित्य पहचीन। सत्ता किरीट मणिमय आसन करते मनुष्य का तेज हरण। नर विभव ही तो ललचाता है पर वही मनुष्य को खाता है। चांदनी पुष्प छाया में पल नर भले बने सुमधुर कोमल, पर अमृत क्लेश का पिए बिना आतप अंधर में जिए बिना वह पुरुष नहीं कहला सकता, विघ्नों को नहीं हिला सकता। उड़ते जो झंझावातों में, पीते जो पानी प्रपातों में, सारा आकाश आयन जिनका, विषधर भुजंग भोजन जिनका, वे ही बंदर चुराते हैं, धरती का हृदय जुराते हैं। मैं गरुड़ कृष्ण मैं पक्षीराज, सिर पर न चाहिए मुझे ताज। दुर्योधन पर है विपद घोर, सकता न किसी विधि से छोड़। रणकेत पाटना है मुझको, अहिपाश काटना है मुझको। संग्राम सिंधु लहराता है, सामने प्रलय गहराता है। रह रह कर भुजा फरकती है, बिजली सी नसें करकती है। चाहता तुरंत मैं कूद परूं, जीतों की समर में डूब परूं। अब देर नहीं कीजिए केशव, अब शेर नहीं कीसे कीजिए केशव। धन की डोरी तन जाने दें, संग्राम तुरंत छंडाने जाने दें। तांडवी तेज लहराएगा, संसार ज्योति कुछ पाएगा। पर एक विनय है मधुसूदन मेरी, यह जन्म कथा गोपन मत कभी युधिष्ठिर से कहिए। जैसे हो उसे दबा कहिए, वे इसे जान यदि पाएंगे। सिंहासन को ठुकराएंगे, साम्राज्य न कभी स्वयं लेंगे। सारी संपत्ति मुझे देंगे, मैं भी न उसे रख पाऊंगा। दुर्योधन को दे जाऊंगा, पांडव वंचित रह जाएंगे। दुख से न कभी वे छूट पाएंगे। अच्छा अब चला प्रणाम आर्य, हो सिद्ध समर के शीघ्र कार्य। रण में ही अब दर्शन होगा, सर से चरण स्पर्शन होगा। जय हो दिनेश नभ में बीरें, भूतल में दिव्य प्रकाश भरें। रथ से राधे उतर आया, हर के मन में विस्मय छाया। बोले कि वीर शतबार धन्य, तुझ सा न मित्र कोई अनन्य। तू कुरुपति का ही नहीं, प्राण नरता का है भूषण महान। धन्यवाद।